हेलो एवरीवन, वेलकम टू योर क्लास। आज की इस क्लास में हम कुछ स्पेलिंग रूल्स के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट रूल है फॉर क साउंड व्हेन वी राइट सी एंड व्हेन वी राइट के। दोनों की ही साउंड क साउंड होती है। सी एंड के बोथ साउंड्स आर क, बट द डिफरेंस इज फॉर क साउंड when do we write C and when do we write K. So first rule is this one. Second rule is when to read C as K and S. C की साउंड टू तरीके से रीड करी जाती है। फर्स्ट इज क एंड सेकेंड इज स। तो हम कब क रीड करते हैं एंड कब स रीड करते हैं, ये है सेकेंड रूल। थर्ड है when to read G as G and J. जी की भी इस तरह से टू साउंड्स होती हैं, ग एंड ज। तो इसके भी रूल मैं आपको बताऊंगी कब ग पढ़ा जाता है एंड कब ज पढ़ा जाता है। एंड फोर्थ रूल इज बॉसी ई और यू कैन से मैजिक ई। सो लेट्स स्टार्ट द क्लास। फर्स्ट 3 रूल्स हम एक साथ समझने वाले हैं क्योंकि इनका कॉन्सेप्ट ऑलमोस्ट सेम रहता है। एज यू कैन सी फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड, ये तीनों रूल्स मैंने एक साथ लिखे हैं फॉर ईजी अंडरस्टैंडिंग। सी के लिए हम कब सी लिखेंगे एंड क लिखेंगे, क साउंड के लिए, एंड सी को हम क कब पढ़ेंगे और स कब पढ़ेंगे। नेक्स्ट इज जी को हम ग कब पढ़ते हैं और ज कब पढ़ते हैं। ये तीनों रूल्स एक साथ हम समझेंगे। सो सबसे पहले आपको काम करना है, आप 3 फिंगर्स पे आप 3 वॉवल्स लर्न करेंगे। कौन कौन से वॉवल्स आप लर्न करेंगे? ई, आई एंड वाई। 3 वॉवल्स आपको सबसे पहले लर्न करने हैं। कौन कौन से हैं वो 3 वॉवल्स? ई, आई एंड वाई। ये 3 वॉवल्स इन रूल्स के लिए हमें याद रखने हैं। वाई को मैं वॉवल इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि वाई को हम समटाइम्स एज अ वॉवल रीड करते हैं। आई होप मैं अभी ये लेके चल रही हूँ कि आपको ये चीज़ पता है। वाई को हम एज अ वॉवल समटाइम्स रीड करते हैं, इसलिए मैंने आपको अभी 3 वॉवल्स बोले हैं। 3 वॉवल्स आप फिंगर्स पे रखेंगे, ये 3 वॉवल्स आप अच्छे से लर्न रखेंगे, ई, आई एंड वाई। सो अब स्टार्ट करते हैं, हम आते हैं फर्स्ट रूल पे। क के लिए हमें कब सी लिखना है और कब हमें के लिखना है, तो इसलिए मैंने आपको वॉवल बताए थे। अब आप देखेंगे ई, आई, वाई। ऑलराइट, जब भी हमें क साउंड के बाद ई, आई, वाई इन तीनों में से किसी की साउंड सुनाई देगी तो उस क के लिए हम के राइट करेंगे। उस क के लिए हम के राइट करेंगे। लेट्स से फॉर एग्जाम्पल की, ई आया, क की साउंड है, उसके बाद क्या है? ई, तो उसके लिए हमने क्या लिखा? के लिखा। नेक्स्ट काइंड, आई आ रहा है, क साउंड के लिए हम के लिखेंगे। किक, इस तरह से, इसलिए मैंने ये वॉवल्स पहले आपको लर्न करवाए हैं। जब भी आपको क साउंड के बाद ई, आई, वाई आपको सुनाई देगा तो आप उस क के लिए के लिखेंगे। एंड इन ऑल अदर केसेस, इनके अलावा और किसी भी केस के लिए आप क्या लिखेंगे? आप सी राइट करेंगे। जैसे हम लिखते हैं कैट, कॉब, कार, राइट। इस तरह से हम कुछ भी लिखते हैं, कैन, बहुत सारे वर्ड्स हैं ये, क्योंकि ये मेजॉरिटी केसेस में सी की साउंड क, सी ही हम लिखते हैं, इसलिए आपको सबसे पहले क सिखाया जाता है। एंड ये क्योंकि एक्सेप्शंस हैं जहाँ पे हम क साउंड के लिए के का यूज़ करते हैं, ये कुछ एक्सेप्शंस होती हैं, इसलिए ये बच्चे को बाद में सिखाई जाती हैं। सो ये रूल क्लियर है। नेक्स्ट हम देखेंगे सी को हम एज क एंड स कब रीड करते हैं, दोनों केसेस में क्या डिफरेंस रहता है। इसमें भी वही आपको वॉवल साइड करने हैं, ई, आई, वाई। फिर से वही वॉवल्स आएंगे। जब भी आप सी के बाद इन वॉवल्स को देखेंगे तो आप उस सी को स रीड करेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल, इसको हम किस तरह से रीड करेंगे, आप मेरे साथ रीड करेंगे। ये क्या है? अब मैंने क्या बोला? सी के बाद जब भी ई,
आई या वाई, इन तीनों में से कोई होगा तो उसको हम स रीड करेंगे, तो ये क्या बन जाएगा? स एंट, सेंट, राइट। नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल, साइकिल, वाई आ रहा है यहाँ पे, साइकिल। सिटी, सर्कल, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। इन वॉवल्स को बस ध्यान रखना है, ये रूल्स आप कभी नहीं भूलेंगे। इन वॉवल्स को आप कैसे ध्यान रखेंगे? ई आई वाई है, इनको क्या, जब आपको सी की साउंड सिखाई जाती है, जब केजी में आप सी की साउंड सीखते हैं तो आपको सबसे पहले क सिखाया जाता है, राइट। क सिखाया जाता है, स नहीं होता है, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ केसेस में आपको सी की साउंड क ही सुनाई देगी। ये एक्सेप्शंस हैं, ओनली 3 केसेस हैं, इसलिए ये साउंड बाद में बच्चों को बताई जाती है। अब इनके आप एग्जांपल्स देखेंगे, जैसे कॉर्न, कट, कैब, कैप, इसके बहुत सारे एग्जांपल्स हो सकते हैं जिसमें हम सिर्फ सी है अगर तो उसको हम क रीड करते हैं, एंड इनके लिए हम जब ये सब वॉवल्स होंगे तो हम इसको स एज स रीड करेंगे। नेक्स्ट, जी को हम कब ग और ज रीड करेंगे? जी की साउंड हमें केजी में कौन सी सिखाई जाती है? ग सिखाई जाती है, ग, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ केसेस में ग ही साउंड रहती है। ज कब होगा? जब वो वॉवल्स इसके साथ होंगे। ई आई वाई, अगेन ई आई वाई, ये तीनों वॉवल्स अगर आपको जी के बाद दिखाई देंगे तो आप उसको एज ज रीड करेंगे, अदरवाइज आप उसको एज ग ही रीड करेंगे। लेट्स से फॉर एग्जाम्पल, जिराफ, जर्म, राइट। इस तरह से जी के बाद जब ई आई या वाई इनमें से आपको कुछ दिखाई देगा तो आप उसको एज ज रीड करेंगे। जाइंट, जाइंट व्हील में बैठे हैं ना आप लोग, जाइंट, उसको स्पेलिंग क्या होती है? GIANT, जाइंट। एंड रेस्ट अदर केसेस में हम उसको ग रीड करेंगे। ग के बहुत सारे वर्ड्स आप लिख सकते हैं, गैप, गोट, इस तरीके से। मीन्स आपको ये वॉवल्स ध्यान रखने हैं, इसलिए मैंने सबसे पहले आपको ये वॉवल्स लर्न करवाए थे, ई आई एंड वाई। आप बस उसको ध्यान रखिए और ये तीनों रूल्स जो हैं आपके पक्के हो जाएंगे, आप कभी नहीं भूलेंगे। नेक्स्ट हमारा रूल आता है बॉसी ई और मैजिक ई। इसको हम समझेंगे अब। मैजिक ई समझेंगे जब भी किसी वर्ड में आपको ई एट द एंड, किसी वर्ड में ई एट द एंड जब हमें दिखाई देता है तो ई रिमेन्स साइलेंट। ये कैसा होता है? साइलेंट होता है। और ये क्या करता है, इसका रोल क्या है? ये वॉवल की साउंड चेंज कर देता है। चेंजेस द साउंड ऑफ अ वॉवल। वॉवल की साउंड ये चेंज करता है। कैसे चेंज करता है? ये खुद का उसका नाम बुलवाता है, नेम। एग्जाम्पल से हम समझते हैं, जैसे है ये क्या लिखा है? टब। अगर इसके बाद इसी स्पेलिंग में मैं लास्ट में ई लगा दूं तो क्या होगा? ये क्या बनेगा? ट्यूब। यू को हम उसका नेम प्रोनाउंस कर रहे हैं और यहाँ हम उसकी साउंड प्रोनाउंस कर रहे हैं। दिस इज टब एंड दिस इज यू, ट्यूब। ई रिमेन्स साइलेंट। ई कैसा है? ई विल रिमेन साइलेंट। इस तरह से ये ई बॉसी ई का रूल होता है। आप याद रखेंगे, किसी भी वर्ड में ई एट द एंड आपको दिखाई दे रहा है तो इट विल रिमेन साइलेंट एंड द साउंड ऑफ वॉवल विल बी चेंज एंड इट विल से इट्स नेम ओनली। नेक्स्ट फॉर एग्जाम्पल, कप, इट विल बिकम क्यूब। कप, क्यूब। किट, ये क्या है? किट। काइट, आई, क आई, इसका हमने नेम बोल रहे हैं हम, क आई, काइट, काइट। इस तरह से बॉसी ई का ये रूल होता है। क्या रूल है? आप एक बार मेरे साथ रिवाइज करेंगे।
E will remain silent and the sound of vowel will be changed. It will say its name. Yes, all right. तो आज की क्लास में बस इतना ही. मैं मिलती हूँ अब नेक्स्ट क्लास में. तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो.